सवाल है कि हमारे इस जमाना में मजाहब अरबा में से किसी एक की पाबंदी पहले से ज्यादा लाजमी हो गई है मगर सवाल यह है कि क्या कोई साहिब फ़ज़ल चार मरूफ मजाहब फिका को छोड़कर हदीस पर अमल करने या इजतहाद करने का अकदार है या नहीं अगर नहीं तो किस दलील से और अगर जायज है तो फिर तहतावी में एक बड़े साहिब कमाल फकी के इस कौल का क्या मतलब है कि अल मुंतकालू मिन मजहबिन इला मजहबिन बे बुरहानिन व यस्तौजिबुल इनता जवाब इर्शाद फरमाते हैं मेरे नजदीक साहिब इल्म आदमी के लिए तकलीद ना और गुना बल्कि इससे भी कुछ शदीद तर चीज है मगर ये याद रहे कि अपनी तहकीक की बिना पर किसी एक स्कूल के तरीके और उसूल का इतवा करना और चीज है और तकलीद की कसम खा बैठना बिल्कुल दूसरी चीज और यही आखिरी चीज है जिसे मैं सही नहीं समझता रहा थावी था का वो फतवा जो आपने नकल किया है मेरे नजदीक एक मजहब से दूसरे मजहब फिकई में इंतकाल सिर्फ इस सूरत में गुना है जबकि ये फेल ख्वाहिश नफ्स की बिना पर हो ना के तहकी की बिना पर